यार ऐसे तो बिना पानी के मेरी मछलियाँ मर जाएगी। जल्दी से एक छोटा सा स्विमिंग पूल बना लेता हूँ। चलो अब इसमें पानी भर देता हूँ। अरे ये क्या, मेरा तो सारा पानी बाहर निकल गया। मेरे दोस्त ने ये केमिकल दिया था जिसे लगाने से पानी लीक नहीं करेगा। हे ऊपर वाले, ऐसी गरीबी किसी को ना दे। जो मेरे पास में 2 वक्त रोटी खाने के लिए फूटी कौड़ी भी नहीं है, क्योंकि मैं गरीब हूँ। अगर आप इस गरीब की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देते हो तो आखिर वीडियो देखते देखते छोटा सा स्विमिंग पूल बनकर तैयार हो गया है। चलो अब इसमें पानी भर देता हूँ।